Yes, good morning, students. This is your English teacher. Students, as we were doing the chapter packing, chapter number 7 of Beehive book, we had read up to 11th paragraph, and in that paragraph, we had read that Harris and George, as they were packing the hampers, making many mistakes as they were packing the pies at the bottom and all the heavy things on the top. And in this way, they were so confused that Harris got the butter stuck to his back, and for the whole time, they were just searching for the butter in the whole room, and at last they found that it was stuck to Harris pants. So that was a really very hilarious, humorous situation that was created over there. So after this paragraph, we are going to start with the 12th paragraph, in which we will be introduced to the new character, to the one more character of the story of this chapter, that is Montmorency. Montmorency actually is the pet dog, okay, of the narrator. Let's just read about him. 12th paragraph. Montmorency was it in it all. Of course, Montmorency's ambition in life is to get in the way and be sworn at. And if he can squirm in anywhere where he particularly is not wanted and be a perfect nuisance and make people mad and have things thrown at his head, then he feels this day has not been wasted. सो द मॉन्टमोरेंसी जो है कहते हैं कि वो हमेशा इसमें ही होता था. ऑफ कोर्स उसका एम्बिशन क्या था लाइफ में, हमेशा किसी के रास्ते में आ जाना एंड टू बी स्वॉर्न एट गेट स्कॉल्डेड, यानी ओके और डांटे जाना. और इफ़ ही कैन स्क्वेम इन एनी वेयर. अब स्क्वेम क्या होता है? डिस्कम्फर्ट करना, किसी को डिसप्लेजर करना, है ना, एकदम से इस तरह की मूवमेंट्स करना कि अगले को या अपने आप को डिस्कम्फर्ट करना. तो अगर वो कहीं पर भी आ जाता था, पर्टिकुलरली वहाँ पर जहाँ पे ही वॉज नॉट वॉन्टेड, एंड बी अ परफेक्ट नॉइस, वहाँ पे परफेक्टली वहाँ पे नॉइसेंस जो है क्रिएट करता था, इरिटेशन क्रिएट करता था, और लोगों को इवन इतना ज़्यादा गुस्सा दिला देता था कि वो पागल हो जाते थे गुस्से से, और इवन गुस्से में उसके ऊपर चीज़ें फेंकने लगते थे, उसके हेड के ऊपर. देखिए जैसे कि ये नरेटर जो है वो उसके ऊपर फेंक रहा है, उसको मारने की कोशिश कर रहा है. तो इस तरह से जब तक ये सब कुछ नहीं होता था उसके दिन में, तो उसको लगता था कि मतलब दिन वेस्ट गया है. और अगर उसको ऐसी डांट फटकार दिन में इतनी बार मिल जाती थी, उसको लोग उसके ऊपर चीज़ें फेंकने लग जाते थे, तो वो फील करता था जैसे कि द डे इज़ नॉट बीन वेस्टेड, यानी कि वो बहुत ही ज़्यादा नॉटी डॉग था. ठीक है. See here, Montmorency got into the hamper, and because before Harris could land him with the frying pan, ये Harris है जो कि उसके ऊपर. Then to get somebody to stumble over him and curse him steadily for an hour is his highest aim and object. And when he has succeeded in accomplishing this conceit become क्वाइट अनबियरेबल. तो कहते हैं ये सब कुछ जो है, ये मॉन्टमोरेंसी जो डॉग है उसको डिस्क्राइब करने के लिए बेटा उन्होंने बोला है कि कहते हैं कि हर किसी को गिरा देना. कैसे? स्टम्बल, जब हम किसी से ठोकर खा के गिरते हैं तो किसी को अपने ऊपर गिरा लेना ओवर हिम, और फिर वो बार बार कर्स करे, तुम्हें गालियाँ दे स्टेडीली, अच्छा ओके, कंटिन्यूसली, घंटों के लिए. और उसका ये सब कुछ करना जो था उसका हाईएस्ट एम था और ऑब्जेक्ट था. और जब इस एम में अकम्प्लिश करने में, इसको पूरा करने में जब वो सक्सेसफुल हो जाता था, तो उसके लिए बहुत ही बड़ा प्राइड का मोमेंट होता था. कंसीट यानी कि मोमेंट ऑफ प्राइड इन हिमसेल्फ, तो जो कि बहुत ही अनबियरेबल चीज़ थी. ठीक है, कि मतलब वो इतना ज़्यादा नॉनसेंस क्रिएट करता था, इतना ज़्यादा तंग करता था. अब नेक्स्ट देखिए 13th पैराग्राफ. हाँ जी, 13th paragraph. He came and sat down on things just when they were wanted to be packed, and he labored under the fixed belief that whenever Harris or George reached out their hand for anything, it was his cold damn nose and that they wanted. He put his leg into the jam and he worried the teaspoons, and he pretended that the lemons.
तो कहते हैं कि वो हमेशा क्या करता था, माउंट मोरेंसी आता था तो वो चीज़ों के ऊपर बैठ जाता था, और जब भी वो चीज़ों को पैक करना होता था वो इतनी ही लेबर करता था, इतनी मेहनत से वो क्या करता था, इसी बिलीफ के साथ वो सब चीज़ें करता था कि जब भी जॉर्ज और हैरिस कोई भी चीज़ ढूंढे तो वो, क्योंकि वो हैम्पर्स के बीच में ही बैठ गया था कि चीज़ें में उन्होंने पैक करनी थी, और जब भी वो कुछ भी इन चीज़ों में ढूंढे तो हमेशा उसका जो गीला सा नोज़ है, गीली सी जो नोज़ है, उसकी नेक्स्ट जो टिप है वही उनके हाथ लगे। cold damn nose that they wanted. He put his leg into the jam, जो जैम वाला जो उनका जार था उसमें उसने लेग डाल ली, एंड वो टीस्पून्स जो भी वो वहाँ पे टीस्पून्स पड़े थे उनको भी छेड़ रहा था बार बार, और वो इस तरह से प्रिटेंड कर रहा था जैसे कि जो लेमन्स है, लेमन्स वर रेड एंड गॉट इनटू द हैम्पर एंड किल्ड। तो वो इस तरह से प्रिटेंड कर रहा था, लेमन्स जो थे उसमें वो उनको रैट समझ के हैम्पर्स में घुस गया कि ये रैट्स, आपको पता है कि कोई भी डॉग जो है वो रैट्स के पीछे बहुत जल्दी से भागता है, और उनको जैसे किल कर दिया। अब किल कैसे किया, उन लेमन्स को उसने कुचल कर स्क्वैश कर दिया। ओके, तो किल 3 of them before Harris could land him and with the frying pan। तो उसने हैरिस के फ्राइंग पैन से उसके ऊपर अटैक करने से पहले ही उसने क्या कर दिया, 3 लेमन्स को बिल्कुल स्क्वैश कर दिया, और अपनी ओर से वो क्या सोच रहा था कि मैंने 3 रैट्स को मार दिया है। सो सी हियर 14th paragraph. Harris said, I encouraged him. I didn't encourage him. A dog like that doesn't want any encouragement. It's the natural original sin that is born in him and that makes him do things like that. तो क्योंकि ये जेरोम का पेट डॉग था, नरेटर बोल रहा है कि हैरिस मुझे बोलता है कि मैंने इसको इनकरेज किया, ये सब की चीज़ों मैंने सिखाया है इसको इन चीज़ों को करने के लिए, कि मैंने ज़्यादा दुलार इसको दिया है, इसी वजह से ये ऐसे कर रहा है। तो जेरोम बोलता है कि मैंने इनकरेज नहीं किया, आई डिडंट इनकरेज। इस तरह के डॉग को किसी भी इनकरेजमेंट की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये उनमें इस नेचुरल ओरिजिनल सिन है, ओरिजिनल उनके मन उनके ट्रेड है, ये करेक्टर होता है जो कि इनबॉर्न होता है, और वही चीज़ जो है, सिन जो है, वही करेक्टर जो है उनसे ये चीज़ें करवाता है। The packing was done at 12:50 and Harris sat on the big hamper and said he hoped nothing would be found broken. George said that if anything was broken, it was broken, which reflection seemed to comfort him. Okay, then he also said he was ready for bed. We were all ready for bed. Harris was to sleep with us that night and we went upstairs. तो जो पैकिंग जो थी एट लास्ट 12:50 पर रात को ख़त्म हुई। हैरिस जो था वो बिग जो बड़े वाली टोकरी थी, जो हैम्पर था जिसमें चीज़ें पड़ी हुई थी, उसके ऊपर बैठ गया और बोला कि होप कि मुझे कुछ भी टूटा ना मिले। तो जॉर्ज ने बोला अगर कुछ टूटना होगा तो वो टूट गया होगा अब तक। तो जो हैरिस था, जिससे रिफ्लेक्ट होता था, थॉट होता था कि मतलब वो कंफर्ट हो गया हैरिस कि चलो अब जो टूटना था वो तो टूट गया होगा। एंड ऑल्सो ही सेड, और उसने ये भी बोला कि मतलब जॉर्ज ने बोला कि अब हमें मतलब सोना चाहिए। वी आर रेडी, ही वॉज रेडी फॉर बेड, वी वर ऑल रेडी फॉर बेड। अब हम सोने की तैयारी में ही थे। अब हैरिस जो थे हैरिस को हमारे साथ ही सोना था, तो इसी वजह से हम अपस्टेयर ऊपर चले गए। 15. We tossed for beds and Harris had to sleep with me. He said, do you prefer the inside or the outside, Jay? I said, I generally prefer to sleep inside a bed. And Harris said, it was odd. George said, what time shall I wake you fellows? Harris said, 7. I said, no, 6. Because I wanted to write some letters. तो 15 पैराग्राफ देखिए। तो क्यों हमने फिर अपना जो भी बेड्स तैयार किए, बिस्तर जो था सारा मतलब बिछाया, और हैरिस को मेरे साथ सोना था। अब हैरिस मुझसे पूछ ही रहा था क्या तुम इधर इनसाइड सोओगे या आउटसाइड बेड वाली किस वाली साइड पे सोओगे। तो मैंने बोला मतलब मैं इनसाइड ही सोता हूँ। तो हैरिस ने बोला कि ये ऑड नहीं है। तो जॉर्ज ये हम ऐसे बात कर ही रहे थे कि जॉर्ज ने बोला
कि मैं तुम्हें कितने टाइम पे उठाऊं. मैं हैरिस ने बोला 7 लेकिन मैंने बोला 6 क्योंकि मुझे कुछ लेटर्स जो थे वो राइट करने थे. हैरिस एंड आई हैड अ बिट ऑफ रो over it, but at last split the difference and said 6:30. हैरिस की और मेरी इस बात पर थोड़ी सी बहस हो गई. अ बिट ऑफ रो थोड़ी सी बहस होना या फिर मतलब डिस्कशन होने लग गई. एंड बट एट लास्ट, लेकिन लास्ट में स्प्लिट द डिफरेंस जब हम बहस के बाद एक कॉमन एग्रीमेंट पे आते हैं, ठीक है, सहमति पे आते हैं. तो हमने क्या डिसाइड किया कि 6:30 बजे, 6:30, 6:30 बजे वेकस. तो हमने जॉर्ज को हमने बोला हमें 6:30 बजे उठा देना, ठीक है. सो 16th देखिए पैराग्राफ. जॉर्ज मेड नो आंसर. तो जैसे कि जॉर्ज ने पहले ही बोला था कि मैं तो रेडी हूँ सोने के लिए, तो जॉर्ज ये बात बोल के कि कितने बजे उठाऊं और हमारी बहस हो गई और इसी दौरान वो सो भी गया. कहने का मीनिंग उसकी ओर से कोई आंसर नहीं आया जब हमने बोला कि 6:30 बजे हमें उठाना. ऑन गोइंग वी फाउंड ऑन गोइंग ओवर दैट ही हैड बीन अस्लीप फॉर सम टाइम, कि मतलब वो कुछ देर पहले ही सो चुका था. सो वी प्लेस द बाथ वेयर ही कुड टम्बल इनटू इट ऑन गेटिंग आउट इन द मॉर्निंग एंड वेंट टू बेड आवरसेल्व्स. और हमने फिर क्या किया, तो हमने एक बड़ा सा जो बाथ क्या है बेटा, एक बड़ा कंटेनर है ना जो बाथ टब होता है उसको बाथ बोल देते हैं. तो हमने वो उसके बेड के साथ रख दिया ताकि वो अगर ऐसे रात को मतलब जो भी सुबह सुबह जब उठे तो उसमें एकदम से गिर जाए, टम्बल कर जाए, जैसे उसको वैसे ही थोड़ा डिस्टर्ब करने के लिए कि वो उसमें गिर जाए. और हम इन द मॉर्निंग और फिर हम क्या करें, हमने अपने बेड में हम चले गए, ठीक है. सो दिस वाज द चैप्टर जिसमें नरेटर ने अपने अपने 2 बाकी के फ्रेंड्स थे उनके साथ पैकिंग के सारे इंस्टांसेस को, डिफरेंट सिचुएशंस को हमारे साथ डिस्कस किया और किस तरह के अनऑर्गेनाइज्ड और क्लमजी वे के वो पैकर्स थे ये भी हमारे साथ इंट्रोड्यूस करवाया. Okay, so just do all the remaining textual questions from the companion and also learn them and solve the BBC Compacta exercise that I will give in the following.